Let's put your job is to give a thumbs up when everything is understood. Okay, fine. So let us recapitulate what we have studied yesterday. We have studied some kinds of adsorption. Then I have also spoken to you about the Fresnel-Lynch adsorption isotherm. Before that, I gave you some graphs. Those were type 1, type 2, type 3, type 4, type 5 graphs. Out of those 5 graphs, we understood yesterday that the first type 1 graph was basically monomolecular layer adsorption. Why? Because initially it started this way and then it flattened like a plateau. So that is considered to be a monomolecular layer. Rest all others were multimolecular layer because we could see some humps and then again a steep straight line and then a saturation point. So then we concluded that the others are all basically multimolecular adsorption. I have also briefed you up like what is a unimolecular adsorption, what is multimolecular adsorption. After that, we saw a very good derivation called as Fresnel-Lynch adsorption isotherm. So usme humne derive karte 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 last mein ek graph pe kaise hum log arrive kar rahe hain. What is the graph? Basically, it is a straight line. Nature of the curve was a straight line. It was following the equation of a straight line. Y is equals to mx plus c. So, humko mx ka value mein se m jo hai, that is slope, and c was our intercept. So, this is what I have taught yesterday. If you have forgotten, you should, every day you should go and revise before coming for the lecture. You should be ready, right? So, today, I am going to teach you about Langmuir. Okay. Now take down one question, everyone. What are the limitations of Fresnel-Lynch adsorption isotherm? What are the limitations of Fresnel-Lynch adsorption isotherm? This will be your homework. Have I given this question yesterday also, Yash? Ma'am, can you repeat? Yes. What are the limitations? What are the limitations of Fresnel-Lynch adsorption isotherm? Have I given this question yesterday also? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So that answer is already given to you in the textbook. So this is one of the homework which will be expected for you to be done till Sunday. Ab Fresnel-Lynch ke kuch drawbacks the. So we are going to Langmuir. Abhi Langmuir ka sabse pehle assumption kya hai? Assumption. Langmuir ka assumption ye hai ki wo baat karega unimolecular adsorption ki hi. Langmuir is going to talk about only unimolecular adsorption. He is not bothered about multimolecular adsorption. So wo kya bolta hai? Let us consider a सर्फेस और उसपे एग्जॉर्प्शन रखा है चालू, ठीक है. अब ये सर्फेस पे से सम मॉलिक्यूल्स आर अलाइंड ओवर हियर एंड नो मॉलिक्यूल्स आर ओवर हियर, यानी कि ये पूरी तरह से सैचुरेशन नहीं हुआ है. सो देन लेट द फ्रैक्शन ऑफ द टोटल सर्फेस बी कंसिडर टू बी एज थीटा. Fraction of total surface of molecules adsorbed. ठीक है. So theta is a fraction of the total surface which is adsorption is taking place. So यहां से लेकर यहां तक का जो part है मेरा, that is theta. अब बचा ये part. बचा ये पार्ट, तो उस पार्ट को हम लोग बोलेंगे इस टोटल सरफेस में से थीटा को अगर माइनस करेंगे तो
डिसॉर्प्शन होगा या फिर एडसॉर्प्शन नहीं होगा. सो आई विल कंसिडर वन माइनस थीटा एज दैट सरफेस एरिया पार्ट वेयर नो एडसॉर्प्शन टुक प्लेस. ठीक है, ओके एवरीवन, यस. नाउ व्हाट आई एम टॉकिंग टू यू इज एट इक्विलिब्रियम. एट इक्विलिब्रियम आई विल हैव इक्वल पार्ट, यानी कि जो मॉलिक्यूल्स आके एब्जॉर्ब हो रहे हैं उतने मॉलिक्यूल्स निकल भी रहे हैं बाहर, यानी कि रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन will be equal to rate of desorption. अब ये नया वर्ड आ गया, desorption. मतलब जो absorb हो गया है वो निकल रहा है, absorb होके वो निकल रहा है. तो equilibrium में ये दोनों तो equal हो गए, क्योंकि ये equilibrium condition. equilibrium किसको बोलते हैं? Reactants react together, okay, to give product. Products react together to give reactant. आपने ये सिंबल देखा होगा इक्विलिब्रियम. यस, सो दिस स्टेट इज एट इक्विलिब्रियम. रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन विल बी इक्वल टू रेट ऑफ डिसॉर्प्शन. अब मैंने क्या बोला, थीटा इज अ फ्रैक्शन ऑफ सरफेस एरिया ऑफ द मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब एंड सरफेस एरिया वेयर नो एब्जॉर्प्शन हैज टेकन प्लेस. इसका मतलब ये है कि दोनों भी इक्वल होंगे इक्विलिब्रियम पे. आई एम ट्राइंग टू से थीटा इज इक्वल टू, और रादर आई विल से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वन माइनस थीटा. अब समझ में आ रही है बात? यश, ओके. सो नाउ आई हैव दिस प्रोपोर्शनलिटी साइन and I will try to get rid of it. लेकिन ये सब जो बातें होती है वो एक पर्टिकुलर प्रेशर पे होती है. Yesterday I have plotted five different graph और सबका जो x axis था वो प्रेशर के रिस्पेक्ट टू था. तो प्रेशर को हमको कंसिडर करना पड़ेगा यहाँ पे. ओके, नाउ आई एम रिमूविंग दिस प्रोपोर्शनलिटी साइन एंड आई एम इंट्रोड्यूसिंग अ कॉन्स्टेंट. तो ये कॉन्स्टेंट है थीटा इज इक्वल टू के इंटू वन माइनस थीटा इंटू पी, वेर के इज माई कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी. के इज माई कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी. यहां तक क्लियर है यश? ओके, नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू ओपन दिस ब्रैकेट के P minus K P theta. K into P into 1, ठीक है, K into P into theta. समझ में आया मैंने क्या किया? I have just opened the bracket, right. Now, I will write this K as K dash, K dash, K dash. And now what I'm trying to do is, left hand side में theta है, राइट हैंड साइड में भी एक थीटा का टर्म है, तो मैं इन दोनों थीटा के टर्म्स को जोड़ूंगी. इट इज नेगेटिव ऑन दिस साइड, आई स्विच इट ओवर देयर, इट विल बिकम पॉजिटिव. सो थीटा प्लस के डैश पी थीटा इज इक्वल टू के डैश पी. यहां तक क्लियर है यश? यस मैम. ओके, नाउ What I am going to do is, अब इन दोनों में कॉमन टर्म कौन सा है? थीटा. तो थीटा को बाहर निकालो, 1 प्लस के डैश पी थीटा इज इक्वल टू के डैश. मैम थीटा नहीं आएगा ना, थीटा को बाहर निकालना अपने. थीटा नहीं आएगा. थीटा इज यार, थीटा इज यार ना, यस. तो के डैश पी, okay, theta will not come inside the bracket. I have taken theta outside. Now, since I have removed theta outside, I have come down to this expression.
Yes, everyone? Yes. So now what we have to do is, theta ko yahi pe rakho aur k dash t upon 1 plus k dash t. ये एक एक्सप्रेशन हो गया अपना इक्वेशन नंबर वन. यहां तक क्लियर है बच्चा? ओके. अमाउंट एब्सॉर्ब बाय 1 ग्राम ऑफ सॉलिड, अमाउंट एब्सॉर्ब बाय 1 ग्राम ऑफ सॉलिड इज गिवन बाय a term A, is given by a term A, where A is directly proportional to theta. Again, this is coming into proportionality sign. I will introduce a new constant. A is equal to K double dash theta. Yahan tak samajh mein aaya hai, Yash? Yes, ma'am. ओके. नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज, थीटा का वैल्यू आपके पास यहाँ पे है. यस यस. सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यू ऑफ थीटा इन इक्वेशन टू. अभी देखो, ए इज इक्वल टू के डबल डैश, थीटा का वैल्यू है के डैश पी अपॉन 1 प्लस के डैश पी. यहां तक क्लियर है यश? यस मैम. ओके. नाउ आफ्टर दिस व्हाट आई हैव टू डू इज बेसिकली आई विल नीड लिटिल मोर स्पेस टू कंटिन्यू द डेरिवेशन. एक काम कर लो आप, यहां तक लिख के ले लो, देन आई विल वाइप आउट दिस एंड आई विल टीच इन टू कंटिन्यूएशन. Now you start writing. Yes, when you are done, let me know.
Ma'am, I have a doubt. Yes. Ma'am, what is 1 minus theta? Yes, Akul. ओके देखो ये जो सरफेस है, ओके दिस इज सरफेस जहां पे एडसॉर्प्शन हो रहा है और कुछ कुछ मॉलिक्यूल्स एडसॉर्ब नहीं हो रहे हैं, तो कैसे रहता है? अगर ये सरफेस एरिया पूरा मैं 1 कंसिडर करती हूँ, तो थीटा इसमें से जो मॉलिक्यूल्स एडसॉर्ब हुए हैं उसका सरफेस एरिया है, और जो बचा हुआ टोटल सरफेस एरिया है 1, 1 में से मैंने थीटा को निकाला तो वो बचा हुआ एरिया मुझे मिलता है जहां पे एडसॉर्प्शन नहीं हुआ है. तो 1 माइनस थीटा इज द सरफेस एरिया वेयर सच वेयर एडसॉर्प्शन हैज नॉट टेकन प्लेस. अकुल, ओके या या थैंक यू ओके, मैम. या वेलकम. Done? Okay. Now I'm erasing this part which you have already completed. I'm just 1 minute. Okay. 1 minute. Yes. डन मैम हो गया. ओके यस मैम थर्ड में K1 और K2 कैसे आया? थर्ड क्वेश्चन. हाँ, मैं अभी वो एक्सप्लेन कर रही हूँ. अभी आई एम कमिंग टू दैट ओनली. वेट, the solution, the mathematical solution of this expression, the mathematical solution of this expression using some permutations and combinations, final result comes to A. ये mathematics में दिया है, आपको बीच का mathematics समझने की जरूरत नहीं है. तो उन्होंने क्या नोटेशन दिया, K डैश, K डबल डैश और K डैश को उन्होंने नोटेशन दिया K1, और K डैश को उन्होंने नोटेशन दिया है K2. ओके, सो ये अगर मैं कन्वर्ट करती हूँ के डबल डैश एंड के डैश, आई एम ट्राइंग टू पुट द वैल्यू ऑफ K1 इक्वल टू के डबल डैश इंटू के डैश. K1 इज इक्वल टू के डबल डैश एंड के डैश, एंड K2 आई एम सेइंग इट इज के डैश. अब हमें इसमें क्या करना है? लेट अस डिवाइड इक्वेशन टू बाय सी डिवाइड सॉरी इक्वेशन 3 बाय सी प्रेशर. तो
I will have A upon P is equal to 1 divided by P into K1P upon 1 plus K2P. अब क्या करेंगे? Let us now take the reciprocal. Let us now take the reciprocal of equation 4 will be P upon A is equal to, अब ये ऊपर जाएगा और ये नीचे आएगा, so P into 1 plus K2P upon K1P. Now what I am going to do is, ठीक है, अब P upon A is equal to 1 plus K2P. Can I write down this splitting as 1 upon K1 and K2P as 1 upon K1? Can I split it? Can I split this term? Yes. So now I have split this term and I have come down to a solution of this form, which again resembles mx plus c, y is equal to mx plus c, is an equation of the straight line. So mathematical solution ke saath mein ye match kar gaya hai. It is an equation of straight line. Now, if I start plotting a graph, ठीक है, अब m मेरा स्लोप है, c मेरा इंटरसेप्ट है, सो दिस पार्ट इज माय c एंड माय स्लोप इज m. y एक्सिस पे है मेरा p अपॉन a एंड x एक्सिस पे है क्या है मेरा, दैट इज m, क्या है मेरा ये, राइट, दिस इज माय स्लोप k2 अपॉन k1, यस और नो? यस मैम. यस, सो आई विल रिपीट वंस मोर. हमने शुरू किया था जहां पे एक यूनिमोलिकुलर लेयर का एडसॉर्प्शन हमने कंसिडर किया था, अज्यूम किया था. उसके बाद में हमने थीटा और वन माइनस थीटा क्या है ये समझा. फिर हमको पता है इक्विलिब्रियम में क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड शुड बी इक्वल टू राइट हैंड साइड, तो एडसॉर्प्शन और डिसॉर्प्शन इक्विलिब्रियम पे बराबर रहेंगे, इक्वल रहेंगे. Then we did some mathematical term arrangement और थीटा की वैल्यू ढूंढ के निकाली. थीटा की वैल्यू कंसिडर किया एक ऐसे सरफेस पे, 1 ग्राम ऑफ सरफेस ए, तो थीटा की वैल्यू की इक्वेशन जब हमने ए इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थीटा, थीटा की वैल्यू इसमें सब्सटीट्यूट की. सब्सटीट्यूट करने के बाद में कुछ हमने यहाँ पे ऐसे टर्म्स लिखे थे रीअरेंज कर करके कर करके, और उसका मैथमेटिकल सोल्यूशन फाइनली क्या रहा है, के वन की वैल्यू के डबल डैश इंटू के डैश है और के टू की वैल्यू के डैश है. नाउ व्हाट वी डिड फॉर द, वी टुक, वी डिवाइडेड दिस इक्वेशन बाय पी एंड वी टुक द रेसिप्रोकल. रेसिप्रोकेटिंग आई कुड सी प्रेशर इज कैंसलिंग विद प्रेशर ओवर हियर. ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया. अब मैंने जो काटा उसको साइड में रखा और इस टर्म को इस टर्म के साथ में सेपरेट लिखा, इस टर्म को इस टर्म के साथ में सेपरेट लिखा. फिर मुझे ऐसा प्रतीत हुआ दैट दिस इज वेरी वेरी क्लोज टू वन मैथमेटिकल सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन. सो देन आई कुड अंडरस्टैंड दैट दिस पार्ट इज माय mx, दिस पार्ट इज माय c एंड दिस पार्ट इज माय y एक्सिस. सो बेसिकली अपना c क्या है, 1 अपॉन k1 है. सो दिस इज मैचिंग विद द इक्वेशन ऑफ द स्ट्रेट लाइन. दिस इज योर लैंगमुइर एडसॉर्प्शन आइसोथर्म फाइनल डेरिवेशन अप टिल ग्राफ. ओके, सो फ्रॉन्डिस एब्जॉर्प्शन आइसोथर्म एंड लैंगमुइर एब्जॉर्प्शन आइसोथर्म, ये दो ज्यादा इंपॉर्टेंट है
इक्वेशंस में, डेरिवेशंस में, तो दोनों को भी मार्क करो इम्पोर्टेंट, और अभी जहां से लास्ट में आपने छोड़ा है वो ग्राफ तक आप कंप्लीट कर लो, खत्म होने के बाद में यस यू विल लेट मी नो। ओके मैम। मैम स्लोप की इधर क्या लिखा है, के2 भी और t लिखा है। अकुल व्हाट आर यू आस्किंग बेटा? मैम स्लोप की इधर क्या लिखा है, स्लोप? स्लोप, यस यस, सी दिस इज योर स्लोप, k2 अपॉन k1, स्लोप इज k2 अपॉन k1, स्लोप k2 upon k1। The count for our lecture is 35 students again. बाकी के लोग बच्चे बच्चे लोग के एडमिशन नहीं ले रहे हैं? पता नहीं मैम। अच्छा ठीक। मैम बुक कौन सा लेना है? बुक खरीदो मत बेटा, बाहर निकलो ही मत। मैं आपको जो क्लासरूम में ऐड किया है ना उसमें फोटोकॉपी भेजे हैं टेक्स्ट बुक के। ओके। क्योंकि कैसे है अभी लॉकडाउन भी है ना, आई डोंट वांट टू वांट यू आल्सो टू गो आउट एनीवेयर, नो नीदर शुड योर पेरेंट्स गो आउट एनीवेयर। अगर खरीदेंगे तो हिमालय का खरीदेंगे, लेकिन उसका भी हमारे लाइब्रेरी में है, तो अगर आपको खर्चा फिजूल का नहीं करना है तो नो प्रॉब्लम, आई विल बी सेंडिंग यू फोटो कॉपी। ओके यस। I'm done. ओके बेटा, यस माय वॉइस इज क्लियर अप टिल नाउ टुडे? यस मैम। ओके Now, sure everyone has completed or someone needs time? Shivanshu, you said something? Okay, then everyone is done. Fine. Abhi, aapko, jaise maine ye dono equations sikhaye hain, adsorption isotherms sikhaye hain, Fraunlich aur Langmuir, jo ki zyada important hai. अब मैं आपको होमवर्क लिखो, एच डब्ल्यू, एच डब्ल्यू बीई टी आइसोथर्म, बीई टी आइसोथर्म, ब्रॉनर एमिट एंड टेलर, यस्टरडे आई हैव गिवन टू यू, ये आपका होगा डेरिवेशन होमवर्क के लिए। मैं फोटो कॉपी भेजूंगी आपको, ये आपका सेल्फ स्टडी असाइनमेंट है। दो डेरिवेशन मैंने किए हैं, एक डेरिवेशन आप करोगे, ठीक है? ये ऐसा चालू रखोगे तो तुम स्टडी के मूड में आओगे, अगर आपको सब मैं रेडीमेड दूंगी तो आप स्टडीज नहीं करोगे। ओके, नाउ कमिंग टू अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ दिस चैप्टर। अभी से ये चैप्टर का वो इंटरेस्टिंग पार्ट शुरू हो रहा है जो कि आपको लाइव देखने को मिलता है, लेकिन आज तक आपने कभी समझ में नहीं आया कि क्या चल रहा है। नाउ दिस इज अ पार्ट डीलिंग विद माइसेल्फ, M I C E L L E S, myself. मैंने अपने PhD का रिसर्च इस टॉपिक पे किया है, ये मेरा PhD का रिसर्च टॉपिक पे आधारित है। इट इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, बेसिकली यू डील विद समथिंग कॉल्ड एज सर्फैक्टेंट। आज के कोविड के युग में आपको बार बार बोलते हैं साबुन से हाथ धो, साबुन से हाथ धो, so that is my research topic, I have worked with soap formulation. So kya cheez hai ye surfactant?
आपने स्टॉप एंगल सुना है? यस, यू अनम्यूट योरसेल्फ। यस यस, मैम। तो सर्फ एक्सेल ने सर्फैक्टेंट से नाम चुराया है। ओके, ये पार्ट जो है सर्फैक्टेंट का, ये सर्फ ने चुराया है। ओके, नाउ व्हाट इज दिस सर्फ एक्सटेंट? सर्फ मीन सरफेस, एक्ट मीन एक्टिव, एंटी एस मीन्स एजेंट। So they are surface active agents. Don't be in a hurry to write. I will give you time. Don't worry about it. So this is basically surface active agents. ऐसे molecules जो कि surface पे active रहते हैं. Active क्यों रहते हैं? क्योंकि उन्होंने किसी को खींच के बाहर अपने साथ जोड़ना रहता है. इसके लिए वो surface active रहते हैं. अब देखो, ये experiment हम लोग कर रहे हैं. Imagine, try to imagine. आपके पास एक बर्तन है, आप जा रहे हैं कपड़े धोने के लिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ अ बॉय और अ गर्ल, यू शुड नाउ अज्यूम दैट यू आर गोइंग टू वॉश क्लोथ। ये आपका बकेट है, बकेट में आप पानी डालोगे और पानी के साथ और कुछ डालोगे ना, क्या डालोगे यश? पाउडर। यस राइट, कोई भी वॉशिंग पाउडर डालोगे, WP स्टैंड फॉर वॉशिंग पाउडर, एंड देन यू गिव इट अ जेंटल मिक्स, ऐसे ऐसे हिलाओगे, फिर हिलाने के बाद क्या होता है? यस यस, तो वो फोम जनरेट करता है, राइट? फोम जनरेट करने के बाद ये आपका बकेट अभी इतना भरा हुआ पानी से है और ऊपर से लैदर भी है, तो इस सरफेस के ऊपर मॉलिक्यूल्स अलाइन करते हैं। अब ये जो मॉलिक्यूल्स किस तरह से अलाइन कर रहे हैं ये मैं बता रही हूँ आपको। नाउ पे अटेंशन ओवर हियर, फोकस ओवर, एवरीवन फोकस ओवर हियर। ये मॉलिक्यूल्स दिखते हैं इस तरह से, ओके? दिस इज कॉल्ड एज हेड ऑफ द सर्फैक्टेंट, दिस इज कॉल्ड एज टेल एज द सर्फैक्टेंट। नाउ दीज मॉलिक्यूल्स when they are dropped into the solution of water, पहले तो वो सरफेस पे जाएंगे, सबसे पहले वो सरफेस पे ही जाएंगे हमेशा, इस तरह से वो अलाइन करेंगे। ठीक है, अब इस तरह से अलाइन करने के बाद अभी नेक्स्ट जो मॉलिक्यूल को अगर आपका खुद का अलाइन करने का है तो सरफेस पे तो उसको जगह नहीं है, तो वो बेचारा बच्चा क्या करता है, वो जाता है बल्क में इनसाइड द वॉटर बकेट और वो स्टार्ट करता है अलाइन करने को इस तरह से। ये हो गया नेक्स्ट मॉलिक्यूल, ये हो गया नेक्स्ट मॉलिक्यूल, ये हो गया नेक्स्ट मॉलिक्यूल, ये हो गया नेक्स्ट मॉलिक्यूल और ये हो गया नेक्स्ट मॉलिक्यूल। तो आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, फूल की तरह फॉर्म हो गया, फ्लावर की तरह। एक स्ट्रक्चर को बोलते हैं माइसेल। अभी माइसेल फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया, ये तब पॉसिबल है जब आपका पूरा सैचुरेशन सरफेस का हो चुका है एंड नाउ द नेक्स्ट मॉलिक्यूल्स हैव स्टार्टेड माइग्रेटिंग इनटू द बल्क ऑफ द सॉल्यूशन एंड दे आर ट्राइंग टू अलाइन इन सच अ वे that the micelle structure starts orienting, micelle structure का orientation form होता है। अब क्या करना है इसका? शुरू शुरू में आपको इसके types पढ़ने हैं, types of surfactants, surfactants के types। First, if the head group has positive charge on it, ओके, इफ दिस हेड ग्रुप, या फिर मैं ऐसे पढ़ाती हूं, अगर ये ग्रुप, हेड ग्रुप, ये पोलार है, पोलार है, पोलार मतलब क्या? वाटर में बहुत ज्यादा पोलारिटी रहती है, H+O-, वाटर इज हाईली पोलार। अगर इस सरफैक्टेंट का हेड ग्रुप पोलार है तो उसका टेल रहेगा नॉन पोलार। देर आर फ्यू टर्म्स with respect to this, जैसे कि the head group
विल बी कॉल्ड एज हाइड्रोफिलिक. हाइड्रोफिलिक हेड ग्रुप विल बी कॉल्ड एज हाइड्रोफिलिक. देन टेल. टेल क्या है? टेल नॉन पोलर है. हाँ, इट विल बिकम हाइड्रोफोबिक. हाइड्रोफोबिक. अब देखो बच्चा लोग, जब आपके कपड़े के ऊपर तेल का स्टेन लग जाता है, एनी ऑयल गेट स्टेन्ड इन टू योर क्लॉथ, यू डिप इट इन टू अ सोप सॉल्यूशन. तो सोप सॉल्यूशन क्या करता है, मैं बता रही हूं. ये आपका कपड़ा है, ये आपका दाग है, ये आपका ऑयल का स्टेन है, और ऑयल रहता है नॉन पोलार. ऑयल रहता है नॉन पोलार. तो सर्फैक्टेंट का जो ये स्ट्रक्चर है, लाइक डिजोल्व लाइक पे काम करता है. लाइक डिजोल्व लाइक, यानी कि अगर आपका तेल का दाग है तो सर्फैक्टेंट का वो पार्ट नॉन पोलार जाएगा नॉन पोलार के पास. अभी इसका अलाइनमेंट ऐसा रहेगा. ये माइसेल का स्ट्रक्चर इस तरह से रहेगा. क्योंकि ये ऑयल का दाग है, इसीलिए अगर ये कोई और पोलार स्टेन रहता तो इस तरह से अलाइन करता सर्फैक्टेंट खुद को. लेकिन ये नॉन पोलार दाग है, ये ऑयल का स्टेन है, इस तरह से उसने आप खुद को अलाइन किया ताकि द नॉन पोलार ग्रुप स्टार्ट पॉइंटिंग टुवर्ड्स द डॉट. अब ये क्या करेगा, लाइक विल स्टार्ट डिजॉल्विंग लाइक. अभी इसके साथ में वो हैंड शेक करेगा. सबने हैंड शेक चालू किया. एक बार हैंड शेक स्ट्रॉन्ग हो गई, एक बार हैंड शेक स्ट्रॉन्ग हो गई, नाउ यू कैन गिव इट अ लिटिल बिट स्क्रब. आप कपड़े धोते हो तो घिसते हो ना, हाथ से घिसते हो, ब्रश से घिसते हो, थोड़ा सा स्क्रब जब देते हो तभी वो तेल का दाग, अभी एक सब मॉलिक्यूल का स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होने की वजह से अब वो तेल का दाग बाहर खींच के निकालता है. आपने थोड़ा सा मैकेनिकल फोर्स देने की जरूरत है, स्क्रबिंग करते हो निकल जाता है दाग. एंड देन यू गिव अ लॉट ऑफ वाटर वॉशिंग, वॉश विथ वाटर. आफ्टर यू वॉश विथ वाटर देन यू कैन सी दैट द ऑयल स्टेन हैज गॉन अवे एंड योर क्लॉथ इज अगेन नीट एंड क्लीन. तो ये रोल करता है अपना सर्फैक्टेंट रोज के रोज. जो हमारी डेली बर्तन घसती है मम्मा, फ्लोर क्लीन करती है. बॉयज यू डू शेविंग राइट. शेविंग में क्या है, सर्फैक्टेंट है, फोम बनता है. तो दैट इज ऑल्सो सर्फेस फिनोमेना. आपका जो ये गाल पे जो बियर्ड है उसको थोड़ा सा अच्छे से निकालने के लिए यू नीड फॉर्मुलेशन, शेविंग फॉर्मुलेशन, वो सर्फैक्टेंट है. देन नॉट ओनली दिस बट सर्फैक्टेंट फाइंड एन एप्लीकेशन इन डे टू डे लाइफ इन फूड इंडस्ट्री ऑल्सो. फूड इंडस्ट्री में कैसे, जैम्स खाते हो, जेलीज खाते हो, जैम्स जेलीज राइट. तो उसमें भी फूड इमल्सिफायर्स में सर्फैक्टेंट प्रेजेंट है. अभी आपने आइसक्रीम तो खाई होगी ना राइट. आइसक्रीम खाई है सबने. हाँ, तो आइसक्रीम के अंदर भी फूड इमल्सिफायर्स रहता है जिसमें सर्फैक्टेंट प्रेजेंट रहता है. अब क्या करना है, एक तो समझ में आया सर्फैक्टेंट काम कैसे करता है. अब उसका सेकेंड टाइप देखो. सेकेंड टाइप, अगर ये हेड ग्रुप अगर पॉजिटिव चार्ज कैरी करता है, पॉजिटिव चार्ज कैरी करेगा तो उसको बोलेंगे कैटायोनिक सर्फैक्टेंट. कैटायोनिक सर्फैक्टेंट. अगर ये हेड ग्रुप कैरी करता है नेगेटिव चार्ज तो उसको बुलाएंगे, पहले समझ के लो, एनायोनिक सर्फैक्टेंट. अगर ये हेड ग्रुप प्लस और माइनस चार्ज कैरी करता है तभी उसको बुलाएंगे ज्विटर आयोनिक. ज्विटर आयोनिक. और लास्ट है, अगर ये सर्फैक्टेंट कैरी करता है नो चार्ज, नथिंग,
उसको बुलाएंगे नॉन आयोनिक सर्फैक्टेंट. तो सर्फैक्टेंट आर बेसिकली क्लासिफाइड इनटू फोर डिफरेंट टाइप. फर्स्ट इज कैटायनिक सर्फैक्टेंट, सेकेंड इज एनायनिक सर्फैक्टेंट, थर्ड इज विटर आयनिक सर्फैक्टेंट एंड फोर्थ इज नॉन आयनिक सर्फैक्टेंट. इज दिस मच क्लियर यश? यस मैम.